आती सांग देख इंदल ने अपना घोड़ा दिया उड़ाए। उड़ गया घोड़ा आसमान को, अंबर पंख दिए फैलाए। जोराबल इंदल को देखे, इंदल नजर पड़ा जब नाए। अपने दिल में उसने जाना, मारा गया इंदल सिराए। 11 मन का बहलोहा था, धरती 7 कदम फट जाए। बड़ी खुशी हुई जोरावल को, दुश्मन का दिया खोज मिटाए। वो दिल ही दिल में राजी हो रहा, भोरी सिंह का राजकुमार। वो आसमान से नर इंदल ने अपना घोड़ा लिया उतार। सर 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 होती यावे, जैसे कला कबूतर खाए। आया बराबर जोरावर के, और वह सर पर पहुंचा आए। पकड़ खोपड़ी ली घोड़े ने, जोरावर राह जोर लगाए। वो कठपुतली सी मुँह में लटके, घोड़ा उसको छोड़े नाय। भोरी सिंह के सूर सिपाही गुस्सा खा खा कर रह जाए। कौन छुड़ावे जोरावल को, कुछ पक्षी से नहीं बसाए। जहाँ पलसगर बना फलों का, घूम रहे उदल और मलखान। नजर घूम गई है मलखे की, ऊपर देखा इंदल जवान। बोला मलखे नर उदल से, उदल ऊपर करो निगाह। ओ कैसे इंदल लौटा एकला, मुँह में घोड़ा रहा दबाए। ओ कोई हाथ ऊपर से घोड़े ने जोरावर को गेरा आन। दांत घुसे घोड़े के सर में, जोधा हो रहा लहू लुहान। देख बहादुरी इस घोड़े की, खुश हो गए बना फल राय। जिनके घोड़े लड़े साथ में, उनका कोई ठिकाना ना है। जोरावर को बहुत देर में जब कुछ गई शांति आए। आंख खोल कर जब देखा है, सारा रहा खून में नहाए। सामने उदल मलखे देखे, सैयद इंदल राजकुमार। आंख खोल कर फिर बंद कर ली, डर गया जोरावल सरदार। और बोला उदल जोरावल से, सुन लो भौरी गढ़ के राय। कौन सी खातिर करें तुम्हारी, अपने आप देव बतलाए। हाथ जोड़ जोरावल बोला, जोधा मलखे के सरदार। चाहे मारो चाहे छोड़ दो, अब तो तुमको है अख्तियार। इतनी सुनकर ताला बोला, बेटा सुनो बना फल राय। दगा असल हरगिज नहीं करते, चाहे कोई दगा कर जाए। ओ कैदी करके इसको रखो, खातिर खूब करो दिन रात। शर्म कमारा खुद मर जावे, उसके लग जा करी ये बात। जहाँ दरबार लगा राजा का, भौरीगढ़ का जो सरदार। और भाग के आकर सरदारों ने भौरी सिंह से कहा पुकार। बड़े बहादुर हैं मोहबे के, जिनके घोड़े हैं शैतान। पकड़ खोपड़ी ले मानुष की, बेबस हो जाता इंसान।
जोरावर को दाब के मुँह में घोड़ा ले भागा आसमान। बहुत देर तक मुँह में दाबे फिरता रहा लश्कर दरमियान। इतनी सुनकर भोरी सिंह की भौहें चली मानंद कमान। सूरज सूरज को ललकारा बेटा सुनो लगा कर कान। इतनी सुनकर सूरज सिंह ने हाथ जोड़ कर कहा सुनाए कि मैं देखूंगा उस घोड़े को जिसकी दहशत बहुत सिवाय। हाथी बढ़ाया सूरज सिंह ने और मोड़े पर कहा सुनाए कौन सूरमा है महोबे का मेरे डटे सामने आए। खबर हुई जब यह लश्कर में दुश्मन खेत बुहारा आए। और बोला सैयद जब ढेबा से बेटा सुनो बना फल राय। आज तुम्हारा यही सगुन है लड़ू जाकर तुम सगुन विचार करो सगुन अब हथियारों से बांध सगुनिया लो तलवार। इतनी सुन ली जब ढेबा ने जो है टोडर मल का लाल। झपट के उठा है कुर्सी से और भुजबल पर ठोकी ताल। जब सरदार इकट्ठे हो गए सारे जवान लिए बुलवाए। और सारा बाना करो जंग का सरदारों से कहा सुनाए। इतनी सुनते ही सब लश्कर का एकदम जल्द हुआ तैयार। और पांचों कपड़े सबने पहने पांचों बांध लिए हथियार। करी तैयारी अब ढेबा ने रन का बाना लिया सजाए। बख्तर पहना अष्टधात का गोली लगे चीप हो जाए। घोड़ा सज गया नर ढेबा का उड़न बछेरा है तैयार। वो जीन पकड़ कर अब घोड़े की उस पर ढेबा हुआ सवार। जहाँ पर हाथी था दुश्मन का ढेबा डटा सामने जाए। और देख के सूरत नर ढेबा की सूरज सिंह ने कहा सुनाए क्या तुम हिमायती बना फलों के आ गए करने को तलवार। और कौन देश के रहने वाले किस राजा के राजकुमार। इतनी सुनकर सूरज सिंह से नर ढेबा ने कहा पुकार नहीं जोड़नी रिश्तेदारी करने आया हूँ तकरार। ये बातें तो वहाँ होती हैं जहाँ हो ब्याह शादी की बात। मालूम पड़ जागी तुझे सारी अब तू तेगा ले ले हाथ। इस पर जवाब दिया सूरज ने और ढेबा से कहा पुकार कि जवां दराजी अब मत करियो मुँह में ठूस देऊं तलवार। इतनी कहकर ढेबा से अब सूरज खींच लई तलवार। एक पांव कल से पर रख कर हाथ बढ़ा कर कर दिया बार। जिस दम बार किया सूरज ने ढेबा ने दी ढाल अड़ाए। बड़े जोर से लगी ढाल में टूट के दो टुकड़े हो जाए। टूट सरोही गिरी जमी पर फिर ढेबा बोला ललकार इसी मर्दमी पर आए हो लेकर के कच्चे हथियार। गुस्सा आ गया सूरज सिंह को मेरी टूट गई तलवार। मेरी तेग अब धोखा दे गई बेशक यह डालेगा मार। इधर उधर को सूरज देखे
दिल में कर रहा सोच विचार, इन्हीं सांगों से गज काटे और घोड़ों को है डाला मार। क्या तेरी माता ने शिव सुमरा या तेरा बाप रहा इतवार, मेरी चोट से जो तुम बच गए तुमने नया लिया अवतार। और लौट के जवाब दिया ढेवा ने छत्री भौरी के सरदार, बार तीसरा भी तू कर ले फिर आ जाए हमारा बार। लाल कमान लई सूरज ने और पंजे में लई दवाए, दोनों हाथों से जब ये ताना दोनों को से लिए मिलाए। घोड़ा घूम गया ढेबा का, सहटी निकल कान पर जाए। चोट उका दी है सूरज की, ढेबा ले गया जान बचाए। जितने बार किए सूरज ने सब ढेबा ने दिए उकाए। फिर ललकारा है ढेबा ने और सूरज से कहा सुनाए कि अपने अपने धरो ओसरे, जैसे पानी भरे पनहार। और चोट तुम्हारी तीनों झेली, अब तुम सहो हमारी मार। दहशत मानी है सूरज ने अपने दिल में किया विचार। ढेबा बोला संभलो संभलो, मारी सूतन की तलवार। नहीं संभलने सूरज पाया, लग गई बाजू में तलवार। दाहिने हाथ खाओ हुआ भारी, बहने लगी खून की धार। जब ललकारा हाथी बान को, क्या कहीं ले गई मौत उठाए। हाथी फेर दे पीछे को, नहीं अब जान बचेगी नाय। इतनी सुनकर पीलवान ने वहां से हाथी दिया हटाए। पीठ दिखाकर सूरज भागा, पीछा फिर कर देखा ना है। भगता देखा जब दुश्मन को, ढेबा बोला फिर ललकार। पूरा पता नहीं ले पाए, पहले ही भाग लिए सरदार। और ढेबा लौटा अपने दल में, जहाँ पर लड़े लड़े ताजवान। ये दोनों लश्कर लड़े लड़ाई बहरन खेतों के मैदान। बड़ी फिक्र हुई भौरी सिंह को, हाथी के ढंग पहुंचा आन। ओ हाथी रोका पीलवान ने, जाकर बंगले के दरमियान। देख उदासी बाप अपने की, इंद्रजीत बोला ललकार। बैठे रहो अब तुम गद्दी पर, ऊपर देखो मेरी तलवार। हुक्म सुनाकर इंद्रजीत ने लश्कर जल्द किया तैयार। पूंछ नकारे को बजवाया, डंका दिया बम पर मार। और देखा मलखे ने अंबर में, उड़ उड़ गरद चढ़ी आसमान। आल्हा उदल और सैयद के जोरे पहुंच गया मलखान। ये भूला मलखे बना फलों से, दुश्मन डटा खेत में आए। और तू पे दगवा रहा मोड़े पर, अब तुम रहे हो नाच कराए। आवाज पड़ी सैयद के, आल्हा चौंक चौंक रह जाए। सुनकर उदल यों उठ बोला, अब क्यों राखी देर लगाए। आया ओसरा तेरा मेरा, जावे उदल और मलखान। वो चाचा सैयद भैया आला, रहवे कंपू के दरमियान। हुक्म सुनाया फिर मलखे ने, सरदारों से कहा सुनाए कि जितना लश्कर गढ़ महुए का, सारा एकदम सज कर आए। इतनी बात सुनी मलखे की, सजने लगे सभी सरदार। हुक्म जो मलखे का गालिब है, सबने बांध लिए हथियार।
पर हाथी इंद्रजीत का उदल मल के पहुँचे जाए। पांचों बेटे भौरी सिंह के खड़े मोड़े पर ढाल अड़ाए। जब ललकार दई मलखे ने सुन लो भौरी गढ़ के जवान, खबरदार हो जाओ मोड़े पर आ गए उदल और मलखान। इतनी सुनकर नर मलखे से इंद्रजीत ने कहा पुकार कि मन के परेखे अपने खोलो, अपनी खींच ले ओ तलवार। नहीं मनसा हो लड़ने की भेजो चंद्रावल को साथ, विदा करा कर हम छोड़ेंगे तुमसे कहूँ धर्म की बात। इतनी सुनकर इंद्रजीत ने अपनी खींच लई तलवार, वो हाथ बढ़ा कर तेगा मारा और मलखे पर कर दिया बार। ये ढाल अड़ा ली है मलखे ने, फिर मलखे पर दिया घलाए और लेकर भाला इंद्रजीत ने फिर मलखे पर दिया चलाए। मलखे हट गया झट बाएं को, भाला दहने को गिर जाए। गुरज उठाया इंद्रजीत ने, दोनों हाथों से लिया उठाए। मारा घुमा कर दोनों हाथ से मलखे पीछे को हट जाए। तीनों बार किए जब खाली, फिर मलखे ने कहा सुनाए कि चोट तुम्हारी हमने रोकी, तुम कर लिए हैं तीनों बार। संभल के बैठो अब होदे में भौरीगढ़ के राजकुमार। इतनी कहकर नर मलखे ने अपनी सांग को लिया उठाए। मारी घुमा कर इंद्रजीत के और होदे में दई घुमाए। वहाँ खिलाड़ी इंद्रजीत है भौरी सिंह का राजकुमार। ऊँट पकड़ कर झटकल से की रुका दिया मलखे का बार। जब यह देखा है मलखे ने मेरी सांच को गया बचाए। जब यह देखा है मलखे ने मेरी सांग को लया बचाए। लिया गोलिया पानी पत का नर मलखे ने लिया उठाए। आगे बढ़कर नर मलखे ने दुश्मन के मारा है तान। करवट बदली इंद्रजीत ने बच गया इंद्रजीत बलवान। बार दूसरा जब खाली गया मलखे भरा रोस में जाए। लंबी सेफ आगरे वाली नर मलखे ने लई उठाए। मारी घुमा कर दोनों हाथ से इंद्रजीत पर दई चलाए। आती सेफ देख जोधा ने झट मुँह पर ली ढाल अड़ाए। पक्की सेफ रही मलखे की काट दई दुश्मन की ढाल। ढाल काट कर गद्दी काटी और पंजे में घुस गई भाल। बाया पंजा इंद्रजीत का जख्मी होकर हुआ बेकार। इंद्रजीत ने कहा भाइयों से रोको दुश्मन का बार। मेरा पंजा जख्मी हो गया जिससे हो गया मैं लाचार। और मेरे धोरे जल्दी जाकर रोको मलखे की तलवार। इतनी सुनकर चारों भैया उसके धोरे पहुँचे आए। जब यह देखा नर उदल ने अपना घोड़ा दिया बढ़ाए। घेर के आगा उन चारों का नर उदल से कहा सुनाए। मौत आ रही है इंद्रजीत की और यह तुमको भी मरवाए। मची लड़ाई फिर मलखे से खींची चारों ने तलवार। और सूत के तेगा नर उदल ने और चारों को दी ललकार। खबरदार रहना मोड़े
पर जिंदा एक बचेगा ना। इतनी सुनकर उन जवानों ने अपने दीने बार चलाए। मारता जावे बढ़ता जावे जिसका नाम वीर मलखान, और धोरे दल मारे दल का कर डाला मैदान। और महोबे वालों के मोड़े पर भौरी सिंह के गए घबराए। ये होश बिगड़ गए इंद्रजीत के, पांचों भैया गए घबराए। होश बिगड़ गए इंद्रजीत के, पांचों भैया गए घबराए। देखने में तो लौंडे दिखे दाने बने खेत में जाए। बेशक ले जाए चंद्रावल को, बड़े बहादुर हैं बलवान। जहाँ पर हाथी इंद्रजीत का वहाँ पर उदल पहुँचायान। उतर के घोड़े से नीचे हुआ और हाथी को पकड़ा जाए। सूंड पकड़ ली है उदल ने, दोनों हाथ में लई दवाए। ऐसे घुमाया है हाथी को जैसे मुगदड़ रहा घुमाए। हौदा गिर गया इंद्रजीत का और बह पड़ा जमी पर जाए। इंद्रजीत धरती में गिर गया, ऊपर उदल बैठा जाए। चारों भाइयों ने यह देखा इंद्रजीत को घेरा जाए। झपट के बढ़ गए अब आगे को और उदल को लिपटे जाए। इतने मलखे उन पर दौड़ा अपनी लेकर के तलवार, और ऐसी मार दई मलखे ने डर गए वह अकेले से चार। यहाँ पे उदल से रस्से से इंद्रजीत को दिया बंधवाए। यहाँ पे मलखे ने चारों को मार मार कर दिया भगाए। सारा लश्कर भगा बोरीगढ़, जो कुछ बच गए यहाँ सरदार। बहुत से आकर मरे खेत में जिनसे बही खून की धार। बहुत से आकर मरे खेत में जिनसे बही खून की धार। खबर पहुँच गई भौरीगढ़ में, इंद्रजीत ने मानी हार। कैद करा कर सबको ले गए मलखे उदल राजकुमार। बहुत फिक्र राजा को हो गया, सारा मरा मेरा परिवार। मेरे बूते की नहीं लड़ाई, मुझसे नहीं चले तलवार। मुंशी मुंशी को ललकारा, भौरी सिंह ने कहा सुनाए। लिख दो चिट्ठी तुम आला को, राजीनामा लिखो बनाए। यह मजमून लिखो चिट्ठी में, छत्ती मंडली का अवतार। कैद छोड़ दो मेरे बेटों की, मुझे विदा से नहीं इनकार। आकर विदा करा ले जाओ अपनी चंद्रावल को साथ। राजीनामा करो आपसे, मांगू मांगे असर भी हाथ। इतनी सुन कर के मुंशी ने कलमदान को लिया उठाए। चिट्ठी लिख दी है मुंशी ने, जो राजा ने दई बताए। दस्तखत करके भौरी सिंह ने हलकारे को दी पकड़ाए। इतनी सुन हलकारा चल दिया बना फलों पर पहुंचा जाए। पढ़कर चिट्ठी आला बोला और मलखे से कहा सुनाए। कैद छोड़ दो इंद्रजीत की, सारे के ही करो रिहाय। जाकर भौरीगढ़ में अब तुम बिल्कुल आओ विदा कराए। राजीनामा लिख कर भेजो, भौरी सिंह ने मोहर लगाए। चले बना फल भौरीगढ़ को होकर घोड़ों पर असवार। जाकर पहुँचे हैं बंगले में जहाँ राजा का लगा दरबार। तख्त तोड़ दिया है राजा ने और जवानों को लिया बिठाए। खातिरदारी करी राजा ने सबको सुबह बना फल राय। हाथ जोड़कर भौरी सिंह ने सब जवानों से कहा सुनाए। जो कुछ खता हुई राजा से मेरी तकसीर माफ हो जाए। दावेदारी में हाजिर हूँ मैं, मुझको कोई उजर है ना। जो कुछ होना था सो हो गया, कुछ होनी से नहीं बसाए।
चुगलखोर माहिल ने आकर यह सब रची यहाँ पर बात, राजी खुशी विदा में करता ना ऊदल संग करता घात। बोला राजा इंद्रजीत से मैं बेटे का लेऊं बलाए, अब तुम जाकर रंग महल में चंद्रावल से कहो सुनाए। करी तैयारी वह जल्दी से और कुछ देर लगावे ना, इतनी बात सुनी राजा से सब महलों में पहुँचे जाए। कुछ कह दिया था राजा ने सब रानी से कहा सुनाए, करो तैयारी चंद्रावल ने दिल में बहुत खुशी हो जाए। डोला आ गया रंग महल में चंद्रा उसमें बैठी जाए, चले कहार डोले को लेकर और द्वारे पर पहुँचे आए। खबर पहुँच गई है राजा पर, डोला गया द्वार पर आए, संग में लेकर बना फलों को राजा वहाँ पर पहुँचा जाए। डोला लेकर भौरी सिंह से रुखसत हुए बना फल राय, कोई घड़ी के अब अरसे में अपने लश्कर पहुँचे आए। बोला आल्हा जब ताला से मैं चाचा काले हूँ बलाए, पूछ करा दो गढ़ महुए को अब क्यों राखी देर लगाए। यह मनमानी जब सैयद के और हृदय में गई समाए, हुक्म सुना दिया सब कंपू में पूछ का बाजा दिया बजवाए। मोरे उखड़ गई अब डेरों की रस्सी हाल दिए खुलवाए, तंबू लद गए सब छकड़ों में कुछ गाड़ी में दिए बरवाए। हाथी चढ़ैया चढ़े हाथी पर और घोड़ों पर हुए सवार, कमर बंद सब लश्कर हो गया सबने बांध लिए हथियार। बोला सैयद नरमल खे से बेटा बच्च राज के लाल, कौन से जोधा की बरनी है जो डोले की कर रखवाल। यह मनमानी जब मलखे के और हृदय में गई समाए, ढेबा ढेबा को ललकारा और ब्रह्मा से कहा सुनाए। जवान 500 ले ओ संग में पैदल पलटन और सवार, चंद्रावल के अब डोले पर रहियो खबरदार होशियार। इतनी सुनकर नरमल खे से बह डोले पर पहुँचे जाए, दाहिने हाथ को ढेवा हो गया बाएं चंद्रवंश का राय। आगे आगे पैदल पलटन पीछे घोड़ों के असवार, हुक्म सुना दिया सब जवानों को नंगी सूत लई तलवार। पूछ बोल दिया भौरी गढ़ से महुए का लिए ध्यान लगाए, दावत जावे हैं फौजों को मलके और उदय चंद राय। कई रोज की मंजिल करके महुए की दी सींग दबाए, कई रोज की मंजिल करके महुए की दी सींग दबाए। चंद्रा चली गई महलों में और माता से लिपटी जाए। बड़ी खुशी महलों में हो रही जहाँ दरबार मलंदे नार, जो कुछ गुजरा भौरी गढ़ में सब राजा से किया इजहार। चंद्रावल की ये चौथी का सारा किस्सा किया बयान, विकट लड़ाई भौरी गढ़ की जीते सहज पना फल राय। डोला लेकर चंद्रावल का गढ़ महुए में पहुँचे जाए, भौरी गढ़ की हुई लड़ाई पाठक ने कर दीनी बयान। सुन लो मधुर कन्हैया कैसेट पंचो रखना हरदम ध्यान, 52 गढ़ की सवई लड़ाई सुनना कैसेट में श्रीमान। उचित मूल्य और उत्तम कैसेट चित्र कन्हैया लो पहचान, उचित मूल्य और उत्तम कैसेट चित्र कन्हैया लो पहचान, उचित मूल्य और उत्तम कैसेट चित्र कन्हैया लो पहचान।